हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल एसी टेक, जहाँ पे मिलेगा आपको आपकी हर एक प्रॉब्लम का हर एक सोल्यूशन। आज की वीडियो का ये टॉपिक है, क्या आपके संग भी ऐसा हो रहा है कि आप रील्स ओपन करते हो, फिर आप रील्स से अपने म्यूज़िक डालने की कोशिश करते हो तो म्यूज़िक जाता ही नहीं है, वो म्यूज़िक का ऑप्शन नहीं शो होता है। तो आज उसको ठीक करने की मैं आपको ट्रिक्स बताऊँगी। उसको करना बहुत ईजी है। सबसे पहले हम अपने इंस्टाग्राम को ओपन करते हैं। उसके बाद हम अपनी मेन प्रोफाइल पर जाएंगे। आप जैसा कि देख सकते हो राइट हैंड साइड पे यहाँ पे 3 लाइंस दिख रही है, मैं उस पर क्लिक करूँगी। फिर मैं क्लिक करूँगी सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे। फिर मैं नीचे स्क्रॉल करूँगी और आप देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है अकाउंट्स, टाइप्स एंड टूल, तो मैं उस पर क्लिक करूँगी। आप देख सकते हो यहाँ पे 3-4 ऑप्शन आ रहे हैं। एक है पहला स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट, तो मैं ये करूँगी क्लिक और इसके बाद इस अकाउंट को प्रोफेशनल बना लूँगी, क्रिएटर में कन्वर्ट कर लूँगी। मैं आपको बताऊँगी उसको क्यों कर रही हूँ। मैं अभी कंटिन्यू पे क्लिक करते रहना है बस। और यहाँ पे मैं चूज़ कर रही हूँ, यहाँ पे मैं फर्स्ट ऑप्शन ही चूज़ कर रही हूँ आर्टिस्ट का। फिर मैं फिर से डन कर दूँगी। उसके बाद आपको 2 ऑप्शन दिखेंगे, क्रिएटर एंड बिजनेस। आपको क्रिएटर पे क्लिक करना है। उसके बाद सारे टर्म्स को एग्री करके अपने उस पर जो कट का साइन है उस पर करके क्रॉस के साइन पे क्लिक करके रिफ़्रेश कर लेना है। अब आप देख सकते हो मेरा अकाउंट प्रोफेशनल बन गया है और अब जो भी रील्स पे म्यूज़िक्स होंगी वो भी बहुत आराम से आपके अकाउंट पे भी आ जाएगी, क्योंकि क्रिएटर्स के अकाउंट पे म्यूज़िक्स आना रील्स पर और बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो उसी के थ्रू वो लोग अपनी रील्स बनाते हैं। इसलिए आपके में ये प्रॉब्लम फिर फेस होगी ही नहीं। आपकी रील्स में भी म्यूज़िक शो होगा, आपकी स्टोरीज़ में भी म्यूज़िक शो होगा, आपकी पोस्ट में भी म्यूज़िक शो होगा। सो आई विश कि आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल गया होगा और आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।